तुम एक कार गए हो, अपनी कार को अपने अकॉर्डिंग कस्टमाइज कराना चाहते हो तो तुम्हें थाईलैंड जाना चाहिए। थाईलैंड में अपनी गाड़ी को बिना मॉडिफाइड किए चलाना इलीगल माना जाता है। यहाँ के लोग ऑटोमेटिक स्पोर्ट बाइक का इंजन लगा देते हैं क्योंकि थाईलैंड की कार मॉडिफिकेशन नेक्स्ट लेवल है। जहाँ टैक्सी में टोयोटा, फॉर्च्यूनर, कोरोला, निसान जीटीआर जैसी गाड़ी चलती है, वो भी मॉडिफाइड। इतना सुनकर भी अगर पेट नहीं भरा तो ये सुनो, थाईलैंड के इस बंदे ने अपनी कोरोला आर्टिस्ट पर सुपरा MK4 वाला लीजेंडरी 2ZD इंजन लगा रखा था, जो थाईलैंड में ड्रिफ्टिंग टैक्सी के नाम से फेमस है। मतलब 800 bhp का पावर, वो भी सिर्फ एक टैक्सी में। थाईलैंड में कार मॉडिफिकेशन को इलीगल नहीं माना जाता। अगर तुम अपनी कार के लिए इंजन इंपोर्ट कराना चाहते हो तो इसका जुगाड़ भी है इनके पास। अब तुम कमेंट में बताओ, तुम थाईलैंड जाकर क्या करोगे, कार मॉडिफाइड या कुछ और।